इसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व। क्या बोलते हैं? ये ट्राइकस्पिड वॉल्व क्यों है? विज्ञान की भाषा में जैसे कहा जाता है, एक को कहा जाता है मोनो, दो को कहा जाता है डाई, तीन को कहा जाता है ट्राई, चार को कहा जाता है टेट्रा। तो यहां पर तुम लोग ध्यान दो, इसमें तीन तरह का स्ट्रिंग, तीन तरह की तारे हैं, है ना। ये दिल के तार हैं, यही बजते हैं। कैसे बजते हैं? जब सारा अशुद्ध रक्त इसके अंदर से प्रवेश करता है तो ये डिसाइड करना जरूरी है कि इधर से अगर इधर आ गया है तो वापस नहीं जाए। मतलब ये डिसाइड करता है कि अशुद्ध रक्त जो एक बार जिस डायरेक्शन में आ गया है वो अपना डायरेक्शन बदले नहीं। अगर अलिंद से निलय में आ गया है तो वापस अशुद्ध रक्त निलय से अलिंद में ना जाए। उसके लिए क्या करेगा? ये जैसे ही ये खुलेगा, खुलते ही इसमें सारा अशुद्ध रक्त आएगा और उसके बाद ये बंद हो जाएगा। बंद हो जाएगा तो अब इसके अंदर के अशुद्ध रक्त को इधर जाने का तो कोई चांस ही नहीं है। तो जैसे ये बंद होगा तो इसके अंदर के अशुद्ध रक्त को ऊपर जाने का कोई चांस है? कोई चांस नहीं है। इसीलिए इसको कहा जाता है ट्राइकस्पिड वॉल्व। ट्राई मतलब तीन, इसमें दिख रहा है ना तीन, और ये यहां पर देखो तीन तरह की तारे हैं और इसी के अंदर से अशुद्ध रक्त प्रवेश करता है। जैसे ही ये बंद होगा तभी एक आवाज आएगी। जिस समय ये बंद होता है उसी समय ये भी बंद होता है। इसको कहा जाता है बाइकस्पिड। क्या बोलते हैं? बाइकस्पिड वॉल्व। बाई क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें दो ठो तारे हैं। ये दिख रहा है ना दो ठो, इसमें दो तारे हैं। तो जब ये बंद होगा और जब ये बंद होगा तो दोनों के बंद होने से एक आवाज आता है, उस आवाज को कहते हैं लब। क्या कहते हैं? लब। तो जब डॉक्टर कान में अपने आला लगाता है तब उस समय जब उसको लब डब यही आवाज उसके कान में बार बार गूंजते रहता है, लब डब करते रहता है। तो ये जो लब की आवाज होती है कब आती है? जब ये बंद होगा। जैसे ये बंद होता है तुरंत एक आवाज आएगी इसके और इसके बंद होने से। उस आवाज को क्या बोलते हैं? लब। डब नहीं, लब। सिर्फ इन्हीं दोनों के बंद, ये दोनों एक साथ बंद होते हैं, उसी समय आवाज आएगा। क्या चीज का? लब का। डब का आवाज अभी आगे समझेंगे। अभी लब का समझ में आया ना, अभी डब का आवाज समझेंगे। अब यहां पर हम लोग ये देखेंगे कि इसके अंदर से जब यह ब्लड आता है तो ये कहां चला जाता है? फुफ्फुस धमनी में। तो ये जो फुफ्फुस धमनी में जाता है तो यहां पर भी एक तो समस्या है कि अगर यहां से यहां आया है तो यहां से वापस ना जाए। मतलब अगर अलिंद से निलय में अशुद्ध रक्त आया है तो निलय से वापस अलिंद में ना जाए, उसके लिए तो यहां पर ट्राइकस्पिड है। तो भैया इसको भी तो डर है कि मेरे पास जो अशुद्ध रक्त आया है मैं उसको आगे भेज रहा हूं।